दोस्तों ये क्या हो गया? कल इस लड़का के बहन का शादी एक अमीर लड़के से होने वाला है और ये लड़का अपनी बहन से चैलेंज किया था कि मैं तुम्हारे शादी के दिन एक बढ़िया सा चमकता हुआ चांदी का महंगा अंगूठी बना कर दूंगा। लेकिन इस लड़का के पास 1 रुपया भी नहीं होता अंगूठी बनाने के लिए और अभी पूरी रात ही बचा होता है। तभी ये लड़का अपना गाड़ी लेकर MC एस्टन भाई के पास जाता है और बोलता है, भाई मैं आपका बहुत बड़ा वाला फैन हूँ, मुझे अपनी बहन का शादी करना है, लेकिन मुझे उसको एक चांदी की अंगूठी देना था। वो देखो आसमान में डायनासोर। तभी ये लड़का अपनी बहन की इज्जत के लिए पूरी जी जान से MC भाई से उसका चेन चोरी करके ले आता है और उस महंगे सिकड़ को पिघाल कर धातु बना लेता है और इसे एक पैसा के आकार से घोल कर लेता है और लास्ट में कुछ ऐसा बनाता है ना भाई साहब, जिसे देखकर कसम से आप बावले होकर मंगल ग्रह के एलियन को गर्लफ्रेंड बनाकर घर ले आओगे। लेकिन वो देखने से पहले जिसका भी सपना केदारनाथ जाकर महादेव जी का दर्शन करना है, वो बस एक बार हर हर महादेव लिखे और वीडियो को एक लाइक और सब्सक्राइब करके 10 लोगों तक शेयर करे। तुम्हारी हर मनोकामना आज पूरी ही होगी। लास्ट में धातुओं के घोल से लड़का ने अपने बहन के लिए गजब का सुंदर अंगूठी बनाकर इसे लेकर बहन के शादी में तुरंत जाता है।